भाई लोग काफी दिनों का मैंने एक भी व्लॉग नहीं डाला, तो चलो आज मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि हमारे इंडिया में 190 साल पुराने बोट क्लब्स कैसे हुआ करते थे। तो बात कुछ ऐसी है कि मुझे भोपाल में रहते रहते ऑलमोस्ट 6 महीने होने वाले हैं। अब हमारा कॉलेज सिटी के तीसरे कोने में होने की वजह से हम बाहर की दुनिया से बाहर ही रह जाते हैं। आज हम उस बाहर की दुनिया को देखने आ जाते हैं। तो हम लोग आए थे यहाँ की लेक देखने, क्योंकि यहाँ को सबसे ज्यादा फेमस है तो वो है यहाँ की लेक्स। और फिर इस लेक व्यू का आनंद लेने के लिए हम लोग चाय पीने आ जाते हैं। चाय लवर से हुए हैं। और फिर हमें दिखता है यहाँ का 190 साल पुराना बोट क्लब, जहाँ पर लोगों के साथ साथ बोट्स भी बहुत कम हुआ करती थी। तो चलो मैं तो चला अब स्ट्रॉबेरी खाने, बट तुम सब्सक्राइब करके ही जाना। बाय बाय।